हेलो फ्रेंड, आज मैं आपको Vivo V7 डेमो फिक्स करना बताऊंगा। कैसे U.M.T से होगा ये। तो सबसे पहले आप डायग्नोस्टिक मोड है क्लिक ऑन करना है। जैसे कि आप मैं बता रहा हूँ, स्टार हैज़ स्पन 8 देखिए इसमें क्वालिटी इंफॉर्मेशन टेस्ट और डेबंग पोर्ट आ गया। इसको ओके करना है, ठीक है। अच्छा, अब आप इसको USB PC में कनेक्ट कीजिए। ये कनेक्ट हो गया और ये देखिए ये QR कोड है, डायग्नोस्टिक पोर्ट कॉम 66 आ गया, ठीक है। अब U.M.T को स्कैन कीजिए और इसमें डायग्नोस्टिक पोर्ट आ गया। फिक्स डेमो Vivo फिक्स डेमो हो गया। रीबूटिंग फ़ोन डन, फिनिश, ठीक है। अच्छा, जिसके पास भी U.M.T डोंगल है वो कर सकता है। Vivo V7 और ओप्पो का जो भी सेट है हो जाएगा। अच्छा, अगर आपके पास U.M.T नहीं है तो मेरे पास भी एक सॉल्यूशन है, आपको टूल दूंगा मैं, तो आप कांटेक्ट कर सकते हो मुझे, ठीक है। धन्यवाद।